हेलो फ्रेंड्स, आकाश क्लासेस में आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं आकाश अपने यूट्यूब चैनल पर आप सभी भाइयों का स्वागत करता हूं। दोस्तों जैसा कि आप सभी लोगों को पता है, मेरे यूट्यूब चैनल पर एक वीडियो बनाई जाती है जिस पे आपको नई नई जानकारियां दी जाती हैं गवर्नमेंट सर्विस से रिलेटेड। तो दोस्तों, इसी तरीके से आज मैं आपको इलाहाबाद हाई कोर्ट से संबंधित ग्रुप सी पोस्ट के बारे में थोड़ा बताना चाहूँगा। जो परीक्षाएँ टाइपिंग की होनी थी वो कैंसिल हो चुकी थी और अब नई डेट आनी थी, तो नई डेट से संबंधित ही मैं कुछ बात करना चाहूँगा। दोस्तों, जो जानकारी ये है कि आज मैंने इलाहाबाद हाई कोर्ट कॉल किया था, तो उन्होंने यहाँ वहाँ पे मुझे ये जानकारी दी कि दोस्तों जो एग्ज़ाम टाइपिंग का होना है उसकी कोई भी जानकारी अगस्त में तो नहीं आने वाली है, क्योंकि उन्होंने ये बताया कि अभी कोई डेट भी संभावित नहीं है। जो आपको मैं बता दूं, तो दोस्तों डेट भी कोई संभावित नहीं है, इस तरीके से बताया गया। तो दोस्तों, मैं आपसे ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि अगस्त में टाइपिंग हो ना हो, लेकिन ऐसा है कि अगस्त के लास्ट तक कोई ना कोई एक नोटिस जरूर आनी चाहिए। नोटिस जरूर एक आएगी, क्योंकि उन्होंने ये जरूर कहा है कि अभी कोई संभावित नहीं है, लेकिन आगे के लिए उन्होंने ये नहीं कहा है कब तक संभावित हो जाएगी, क्योंकि हो सकता है कि अगस्त के लास्ट तक सब कुछ संभावित हो जाए। तो दोस्तों, आप लोग टाइपिंग करते रहिए, क्योंकि सितंबर की शुरुआत में फर्स्ट वीक तक या सितंबर की सेकंड वीक तक टाइपिंग की कोई ना कोई जानकारी जरूर होगी, क्योंकि हो सकता है उस डेट पे टाइपिंग भी हो जाए। तो इसलिए मैं आपसे ये कहना चाहूँगा, क्योंकि बहुत से कमेंट्स और बहुत से दोस्तों के व्हाट्सअप नंबर पे मेरे आ रहे थे और फेसबुक अकाउंट जो मेरा है वहाँ पर भी आ रहे थे दोस्तों के मैसेज कि सर बताइए टाइपिंग कब तक होगी ग्रुप सी की, बताइए कब तक होगी ग्रुप सी की टाइपिंग। तो मैंने दोस्तों बहुत ही कोशिश करके ये पता किया, आज फ़ोन किया और वहाँ पर मैंने कॉल करके ये पता किया, तो मैंने अच्छे से उनसे बात भी करी। मैं यहाँ पर रिकॉर्डिंग आपको नहीं भेज पा रहा हूँ, क्योंकि एक्चुअली मैं उस समय रिकॉर्डिंग कर नहीं पाया अपने मोबाइल पर। लेकिन आप ये मानिए कि आप टाइपिंग करते रहिए, क्योंकि उस समय पे एक नया इशू आ गया था कि टाइपिंग में पेपर टाइपिंग आ गई थी। तो आप, इसलिए मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि सॉफ्टवेयर पे भी टाइपिंग करिए, पेपर में भी टाइपिंग करिए, कोई भी इशू अब की बार मत बने और आप टाइपिंग करते रहिए। और टाइपिंग के लिए मैंने पहले भी आप लोगों को चेताया था कि टाइपिंग का टाइम पीरियड बहुत कम होता है। जब इलाहाबाद हाई कोर्ट अपनी नोटिस डालेगा उसके 7 से 8 दिन बाद टाइपिंग करा ली जाती है। तो अभी ये टाइम पीरियड आपके पास है, जिसमें आप लोग ये सोच रहे हो कि टाइपिंग कब होगी और टाइपिंग घर पे नहीं कर रहे हो, तो ये आप लोग बहुत बड़ी फॉल्ट कर रहे हो। टाइपिंग आप करते रहिए, भले आप घर में 10 मिनट हिंदी और 10 मिनट इंग्लिश की प्रैक्टिस करिए, बट आप टाइपिंग करते रहिए, क्योंकि आपकी निरंतर प्रैक्टिस ही आपको आगे ले जाएगी। क्योंकि टाइपिंग क्वालिफाई करना बहुत ही कंपलसरी है। अगर आप टाइपिंग क्वालिफाई करते हैं तो नेक्स्ट चरण में जाएंगे और आपका फाइनल सिलेक्शन होने के 90% चांस हो जाते हैं, अगर आपके नंबर ठीक हैं। और अगर आपने टाइपिंग में नंबर सही पाए हैं तो 90%, 100%, 90% चांस हो जाते हैं कि आप सिलेक्शन हो जाएगा। बाकी 10% चांस तो मान लीजिए आपके किसी भी डॉक्यूमेंट्स या किसी कोई चीज़ में कुछ कमी है या कुछ भी है, वो हो जाता है। बाकी आप कोशिश करिए, प्रयास करिए। बाकी नई वैकेंसी यूपी ट्रिपल एस सी की 16 सितंबर को युवा कल्याणाधिकारी की वैकेंसी होनी है, तो उससे संबंधित और वीडियो से संबंधित मैं कुछ नोट्स डालने वाला हूँ। अभी हाल ही में अपनी वीडियो में नई वीडियो बनाऊंगा जिसमें जीएस के और हिंदी के नोट्स डालूंगा। तो आप मेरे चैनल पर रहिए, सब्सक्राइब करिए, वीडियो को कोई भी वीडियो मैं बनाऊं उसको अंत तक जरूर देखिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों, थैंक यू। हेलो फ्रेंड्स।